तो आज हम लोग बनाने वाले हैं वाई वाई का ये आटा नूडल्स। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ऑनियन और चिली को चॉप किया, उसके बाद मैगी मसाला और इसमें कुछ मसाला दिए हुए थे वो सब लिया। उसके बाद प्याज को हल्का ब्राउन होने तक फ्राई किया केटल में ही। उसके बाद जब ये प्याज हल्का सा ब्राउन हो गया उसके बाद मैंने इसमें डाला पानी, और जब पानी पूरी अच्छी तरह उबल गया फिर मैंने ये वाई वाई का आटा नूडल्स उसमें डाल दिया। उसके बाद इसे अच्छी तरह से पकाया और तब तक पकाया जब तक ये पूरा अच्छे से पक ना जाए। उसके बाद मैंने इसमें डाला इसमें जो मसाला डाले हुए थे वो सारे मसाला इसमें डाल दिया, और इसमें एक ऑनियन तेल भी था वो भी डाल दिया। उसके बाद हमारा मैगी ये बनके रेडी हो गया है। सो फिर मैंने इसे सर्व किया गर्मा गर्म प्लेट में। फिर उसके बाद हमारा मैगी कुछ ऐसा दिख रहा है गाइस। वैसे तो खाने में बहुत टेस्टी था, जितना दिखने में टेस्टी लग रहा है उतना खाने में भी टेस्टी था। तो आप लोग भी केटल में ये मैगी ट्राई कर सकते हैं, और आई होप आप लोगों को भी ये मैगी बहुत अच्छा लगेगा।